Welcome all of you in this session of GATE strategy for the mathematics. Okay, so this session mein hum discuss karne ja rahe hain strategy for the mathematics for GATE 2019. Jaise ki hum log jante hain, GATE examination kafi nazdeek aa chuke hain. In the February 2019, the GATE examinations are held to be. So time bahut hi kam hai aur hame prepare karna hai. Okay, for the GATE. Okay, so the core subject जो है सभी branches के वो आप लोग अपने अपने हिसाब से according prepare कर चुके होंगे. Okay, तो mathematics जो होता है वो सारी branches के लिए common subject होता है. Okay, अगर हम देखें according to the previous year question paper of GATE, so जो mathematics होता है हमारा, mathematics cover करता है at least 13 to 15 marks of the total GATE marks. Okay, as we know that GATE examination जो 100 marks का होता है total, उसमें से 13 to 15 marks only mathematics cover करता है, okay, for all the branches. So it is very important topic, okay, we should have to cover this, okay. Now अब time काफी कम है, so हम इसके लिए कैसे तरह किस तरह से prepare करें, okay. So अगर हम इसका syllabus देखें, first we have to see the syllabus for this mathematics, okay, for all the branches. So you can see on the screen, the first one is linear algebra, okay. The second is calculus, third is the probability, fourth is vector calculus, and then differential equation, फिर numerical methods आता है हमारा, जो कि computer science branch के लिए नहीं है, बाकी सारी branches के लिए है. फिर complex variable है जो civil और computer science के लिए नहीं है, बाकी सारी branches के लिए. then फिर Laplace transformation जो कि mechanical, civil और electronics के लिए. okay, so ये GATE का syllabus है. Now, अगर हम previous 5 years का paper analysis देखें GATE का, तो हम देख सकते हैं 13 to 15 marks का जो GATE mathematics पूछा जाता है GATE में, okay, उनमें से linear algebra का जो weightage रहा है वो average 3 marks का रहा है. okay, calculus का weightage जो है 5 marks का है, then differential equation 2 to 3 marks, okay, probability 2 marks का एक question आता है, okay, numerical methods का 2 marks and complex variable 1 to 2 marks. Okay, which is not for the civil. Okay, so हम इसके लिए prepare कैसे करें? Okay, बहुत ही कम time है, तो इसके लिए prepare कैसे करें? तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, तो mathematics का जो syllabus है लगभग common है for all the branches, but there is some different topics which are in the different branches. So जो common topics है और जो काफी important topics है, जो कि हर साल examination में जैसे questions आते हैं, वो जो topics है, first है linear algebra. Then second one is calculus. Then third is differential equation. Fourth is our probability and statistics. So, ये जो चार टॉपिक्स है मैथमेटिक्स के, ये कॉमन है फॉर ऑल द ब्रांचेस, और हर साल गेट में इनमें से एक ना एक क्वेश्चन आता है. लीनियर अलजेब्रा का हम देखें तो सारी ब्रांचेस में 3 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं. ओके, एक क्वेश्चन होता 1 मार्क का, एक क्वेश्चन होता 2 मार्क का. एंड फॉर द कैलकुलस, सो इट इज अबाउट 4 टू 5 मार्क्स. ओके, देयर इज वन क्वेश्चन ऑफ 1 मार्क्स एंड अबाउट टू क्वेश्चंस ऑफ 2 मार्क्स. इसी तरह से डिफरेंशियल इक्वेशन में थे हर साल एक क्वेश्चन आता है 2 मार्क्स का. ओके, एंड प्रोबेबिलिटी इधर 1 क्वेश्चन फॉर 1 मार्क और इधर 1 क्वेश्चन फॉर 2 मार्क. सो ये जो चार टॉपिक्स है काफी इंपॉर्टेंट है एज पर द पॉइंट ऑफ व्यू फॉर ऑल ब्रांचेस. ओके, फॉर द गेट मैथमेटिक्स, सो हमें सबसे पहले इन चार टॉपिक्स को कवर करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम देखें तो यहां पर 3 + 5 = 8 to 10. ओके, सो ये एटलीस्ट 10 टू 11 मार्क्स, ओके, और हम कह सकते हैं एटलीस्ट 9 टू 10 मार्क्स कवर करते हैं चारों टॉपिक्स मिला के सभी ब्रांचेस के लिए कॉमन. ओके, सो हमें सबसे पहले इन चार टॉपिक्स को कवर करना काफी इंपॉर्टेंट है. ओके, देन अगर हम ये कवर कर लेते हैं, देन वी विल सी फॉर द नेक्स्ट टॉपिक्स. ओके, बट हमारे पास टाइम काफी कम है, सो हम ये चार टॉपिक पे पहले काफी फोकस करेंगे. ओके, सो अगर हम बात करें अब लीनियर अलजेब्रा, कैलकुलस एंड डिफरेंशियल इक्वेशन एंड प्रोबेबिलिटी की, तो इनमें भी काफी आपको डेप्थ में पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है. ओके, हम अगर देखें टेक्स्ट बुक में तो काफी सारा होता है, हम 3 साल की इंजीनियरिंग में काफी मैथमेटिक्स पढ़ते, सो इसको ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं. अगर हम देखें गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा के,
तो उनमें जो क्वेश्चंस पूछे गए वो काफी स्पेसिफिक टॉपिक से पूछे गए. ओके, अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर यहाँ पर मैंने जो स्लाइड्स में कवर करे वो देख सकते हैं आप. फॉर द लीनियर एल्जेब्रा क्वेश्चंस आर मोस्टली कवर फ्रॉम दिस टॉपिक्स रैंक ऑफ मैट्रिक्स, ओके, आइगन वैल्यूज और आइगन वेक्टर्स. तीन नंबर का जो मैथमेटिक्स में लीनियर एल्जेब्रा से क्वेश्चन आते हैं उनमें जो अधिकतर मैक्सिमम क्वेश्चंस होते हैं वो हर ब्रांचेस के लिए या तो वो रैंक पूछते हैं मैट्रिक्स की या इगन वैल्यू या फिर इगन वेक्टर पूछते हैं. सो मैक्सिमम क्वेश्चंस जो होते हैं ओरिएंटेड होते हैं ओनली अराउंड दिस थ्री टॉपिक्स. ओके, सो पूरा लीनियर एल्जेब्रा आपको कवर करने की जरूरत नहीं, हमें बस इन तीन टॉपिक्स को अच्छे से प्रिपेयर करने की जरूरत है. फिर अगर हम कैलकुलस की बात करें सो जो कैलकुलस के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो है लिमिट. ओके, लिमिट का एक क्वेश्चन रहता आएगा. ओके, देन वेक्टर कैलकुलस. वेक्टर कैलकुलस जो है सिविल और दूसरी ब्रांच कुछ सीएस के लिए नहीं है, बाकी मैकेनिकल ईसी एंड अदर ब्रांचेस के लिए वेक्टर कैलकुलस है. सो वेक्टर कैलकुलस से भी एक क्वेश्चन आता है, जो जिन लोगों के सिलेबस में वेक्टर कैलकुलस है उससे हर साल एक या दो क्वेश्चन आते हैं. एटलीस्ट एक क्वेश्चन जो है 2 मार्क्स का हर साल आता है वेक्टर कैलकुलस से. ओके, सो जो कि डिपेंड होता है गॉस स्टोक और ग्रीन थ्योरम में से, मोस्टली इट कम्स फ्रॉम द गॉस और स्टोक थ्योरम. ओके, and then the another type of question from the vector calculus is gradient, divergence or curl. Okay, the questions come from this topic of gradient, divergence or curl. In topic में से एक questions आता है. तो अगर vector calculus से एक question हर साल आता है 2 marks का, so उसमें वो या तो Gauss theorem से आएगा या फिर gradient, divergence और curl इनमें से आएगा. इसके अलावा ज़्यादा detail में जाने की ज़रूरत नहीं. Okay, मैं आपको example भी बताऊँगा किस तरह के question आते हैं जो काफी simple और easy होते हैं. Okay. देन कैलकुलस में जो थर्ड आता है वो पार्शियल डेरिवेटिव है. देन इंटीग्रेशन जो कि काफी सिंपल इंटीग्रेशन होता है, नॉट द डिफिकल्ट वन. एरिया अंडर कर्व, एरिया अंडर कर्व के क्वेश्चंस काफी कम आते, कभी कभी अगर एक या दो क्वेश्चंस आते. ओके, देन मैक्सिमा एंड मिनिमा. सो ये कैलकुलस का पोर्शन था, कैलकुलस के इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमें कवर करना चाहिए. ओके, देन डिफरेंशियल इक्वेशन में जो एक या दो क्वेश्चन हमेशा रहते हैं, 2 से 3 मार्क्स का डिफरेंशियल इक्वेशन आता है, उसके लिए जो टॉपिक से हमें कवर करना है वो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. ओके, देन सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, सिंपल सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन, देन द लाप्लास ट्रांसफॉर्म. ओके, सो डिफरेंशियल इक्वेशन में से इन तीन टॉपिक में से ही क्वेश्चंस आते हैं अर्थात. ओके, और 2 से 3 मार्क्स का पूछा जाता है हर गेट के एग्जामिनेशन में हर साल. ओके, सो हमें बस ये 2 या 3 ही टॉपिक कवर करना है और इससे ज्यादा कवर नहीं करना, ठीक है. फिर अगर हम प्रोबेबिलिटी की बात करें तो गेट एग्जामिनेशन में हर साल एक क्वेश्चन रहता आएगा, या तो 1 मार्क का इधर 2 मार्क. ओके, सो एवरी ईयर दे आस्किंग द प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन बेस्ड ऑन द प्रोबेबिलिटी. ओके, इधर 1 or 2 मार्क्स. सो वी हैव टू कवर द टॉपिक्स इन द प्रोबेबिलिटी आर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन हमें कवर करना है. ओके, जो क्वेश्चन आते हैं मोस्टली बेस्ड ऑन द बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और रैंडम वेरिएबल, एंड द लास्ट वन इज प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन. ओके, सो इन टॉपिक्स पे बेस्ड ही जो है प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस आते हैं. ओके, और काफी सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी होते हैं, बट मोस्टली बेस्ड ऑन दिस टॉपिक्स, मोस्टली फ्रॉम द बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन एंड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन. देन अगर हम आगे चलते हैं तो न्यूमेरिकल मेथड से एक क्वेश्चन बनता है, ठीक, जो कि जिसमें कवर होता है न्यूटन रैप्शन मेथड और the integral methods which are the Simpson rule और trapezoidal rule. Okay, so इन topics से ही question आते हैं numerical methods में, एक question आता आएगा हर साल. Then complex variable से काफी कम questions आते हैं तो हम इसे skip भी कर सकते हैं. Okay, हम इस topic को skip कर सकते हैं, but अगर हम इसे भी cover करना चाहें, अगर हमारे पास time है हम इसे भी cover करना चाहते हैं तो complex variable में हमें जो topic cover करना चाहिए वो है Cauchy-Riemann equation, then Cauchy integral formula and the last one is Cauchy residue theorem. So in three topics में से ही questions आते हैं from the complex variable. Okay, so ये जो सारे थे important topics थे जिनमें से GATE की exam में हर साल questions आते हैं repeatedly. Okay, और questions काफी simple और easy होते हैं. Okay, so हमारे पास time काफी कम है, so हमें ये topics ही cover करना है. ओके, और अगर हमारे पास अगर हम पूरा मैथ का सिलेबस कवर नहीं भी कर पाते, जैसे मैंने 6 चैप्टर्स बताए न्यूमेरिकल मेथड, कॉम्प्लेक्स वेरिएबल और ये 4 चैप्टर्स लीनियर एल्जेब्रा, कैलकुलस, डिफरेंशियल इक्वेशन, प्रोबेबिलिटी, सो हम लास्ट के 2 चैप्टर स्किप कर सकते हैं, बट दिस 4 टॉपिक्स आर मोस्ट इंपॉर्टेंट
ओके फॉर ऑल दी ब्रांचेस, सभी ब्रांचेस के लिए टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है और ये कवर करते हैं एटलीस्ट 8 to 10 मार्क्स फ्रॉम दी मैथमेटिक्स. ओके सो अगर हम ये चार टॉपिक ही कर ले और इनमें भी कितना करना है, जितना मैंने आपको इस प्रेजेंटेशन में बताया है, जितने टॉपिक्स मैंने इनमें कवर करे सिर्फ उतना ही करने की जरूरत है, ज्यादा हमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम इतना ही करें तो हम 8 टू 10 मार्क्स सिक्योर कर सकते हैं गेट एग्जामिनेशन में. ओके सो नाउ द नेक्स्ट थिंग इज व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू. ओके तो एग्जाम में और प्रिपरेशन करते टाइम गेट की मैथमेटिक्स के लिए हमें क्या चीजें करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए. तो सबसे पहले क्लियर ऑल द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ मैथमेटिक्स. ओके आपके जो मैथमेटिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट होते हैं जैसे ट्रिग्नोमेट्रिकल फॉर्मूलास, सम इंटीग्रेशन फॉर्मूलास, ओके सो सारे बेसिक जो फॉर्मूलास है, बेसिक कॉन्सेप्ट है, वो आपके क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए. ओके तभी जब आप गेट के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन करने जाओगे तो काफी कम टाइम लगेगा आपको क्वेश्चन एग्जीक्यूट करने में, क्वेश्चन अंडरस्टैंड करने में, और क्वेश्चन सॉल्व करने की जो आपकी एबिलिटी वो भी काफी इंक्रीज होगी. ओके सो आपके जो काफी सारे बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सब क्लियर होना चाहिए. ओके देन द सेकंड थिंग इज प्रैक्टिस रिपीटेटिवली गेट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऑफ मैथमेटिक्स. ओके अब हमें जो प्रिपरेशन करना है वो गेट के लिए प्रिपरेशन करना है, तो हमें जो क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए सॉल्व करना है वो भी गेट के क्वेश्चन ही होना चाहिए या फिर गेट से मिलते जुलते या उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन होना चाहिए. ओके ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन काफी लेंथी है, क्योंकि गेट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो काफी सिंपल और काफी कम टाइम में हो जाते हैं, 2 या 3 स्टेप्स में ही वो कंप्लीट हो जाते हैं क्वेश्चंस, तो काफी लंबे काफी लेंथी नहीं होते, काफी टीडियस नहीं होते. सो हमें टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस जो होते हैं वो नहीं यूज लगाना चाहिए, काफी वो लेंथी होते, तो हमें जो क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए वो या तो गेट के क्वेश्चन हो, प्रीवियस ईयर के गेट के क्वेश्चन आप बार बार सॉल्व करें. ओके या फिर उससे ही मिलते जुलते जो गेट रिलेटेड क्वेश्चन हो वो आपको सॉल्व करना है. ओके जो कि आपकी आपको प्रोवाइड किए गए. देन स्टडी ओनली द इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स एज पर द गेट पॉइंट ऑफ व्यू which has been mostly covered in previous year question paper. Okay, so आपको जो गेट का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ही टॉपिक को कवर करना है, और mostly सबसे पहले आपको फोकस करना है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में जो कि गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में मोस्टली पूछे गए. ओके जो कि मैंने यहाँ डिस्कस भी किए ये चार टॉपिक्स. ओके और इनके अंदर के जो सब टॉपिक्स है जो इंपॉर्टेंट है गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए काफी बार. ओके सो ये तीन चीजें जो आपको करना है, सबसे पहली आपके सारे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, देन सेकंड आपको गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है. ओके एक बार आपने कर लिए सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन खत्म, आप वापस कीजिए. ओके सो आपको रिपीटेटिवली गेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है. देन द थर्ड वन इज आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक ही कवर करना है, आपको ज्यादा वास्ट सिलेबस कवर नहीं करना, गेट का सिलेबस काफी छोटा और काफी सिंपल होता है. ओके सो आपको वही टॉपिक कवर करना है जो काफी इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चन हर साल आते हैं. ओके सो ये तीन चीजें आपको करनी है. एंड द नेक्स्ट वन व्हाट नॉट टू डू, सो आपको प्रैक्टिस नहीं करना है कौन से क्वेश्चन जो कि टेक्स्ट बुक में होते हैं, गेट की जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स की बुक्स होती है उन टेक्स्ट बुक में जो क्वेश्चन होते हैं वो काफी लेंथी होती है, और इस टाइप के क्वेश्चन गेट एग्जामिनेशन में नहीं आते, तो जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे ही नहीं जाते हमें उसके प्रिपेयर करने से कोई मतलब नहीं है. ओके क्योंकि हमें गेट एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है तो क्वेश्चन भी उसी तरीके प्रैक्टिस करना है जो उसमें पूछे जाते हैं. ओके सो हमारी स्ट्रेटेजी इस तरह से होना चाहिए. ओके सो काफी लेंथी क्वेश्चन हमें नहीं लगाने, काफी लेंथी क्वेश्चन हमें नहीं सॉल्व करने. ओके सो ये टॉपिक अगर हम कवर कर लेते तो 8 to 10 मार्क्स हम कवर कर लेंगे. अब मैं आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करके बताता हूँ जो काफी सिंपल है. So this is the question. Surface integral of r vector dot n vector ds, where r vector is r vector क्या दिया है, xi plus yj plus zk. Okay, where s is the bounding surface of a volume V. ओके सो हमें ये जो इंटीग्रल है इस इंटीग्रल का वैल्यू फाइंड आउट करना है, और हमें चार ऑप्शन दिए, ऑप्शन ए इज बी, ऑप्शन बी इज 2b, ऑप्शन सी इज 3b एंड ऑप्शन डी इज 4b.
ओके सो ये जो क्वेश्चन है गेट मैथमेटिक्स 2018 में पूछा गया था ओके जो कि 2 मार्क्स का क्वेश्चन है सो इसमें हमें ये जो क्वेश्चन आप देख सकते हैं वेक्टर कैलकुलस से इसमें हमें सरफेस इंटीग्रल फाइंड आउट करना है इस वेक्टर r डॉट n ds का जहां पर r वेक्टर जो है xi plus yj plus zk दे रखा है ओके यहां पर h जो है बाउंडिंग सरफेस है अ वॉल्यूम ऑफ v ओके एंड ऑप्शन इन द टर्म्स ऑफ v सो देखने में काफी कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है हमें डबल इंटीग्रेट करना पड़ेगा बट यहां पर जो कांसेप्ट लग रहा है वो ये है कि हम जानते हैं अकॉर्डिंग टू द गॉस थ्योरम ओके गॉस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि सरफेस इंटीग्रल किसी वेक्टर का सरफेस इंटीग्रल उस वेक्टर के डाइवर्जेंस के वॉल्यूम इंटीग्रल के इक्वल होता है ओके दैट्स मीन द सरफेस इंटीग्रल ऑफ दिस अगर हम इसमें गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम अप्लाई करें सो ये जो सरफेस इंटीग्रल है इसका r वेक्टर डॉट n ds का वो इक्वल होगा वॉल्यूम इंटीग्रल ऑफ डाइवर्जेंस ऑफ r वेक्टर ओके the divergence of r vector the volume integral of the divergence of r vector would be equal to the surface integral of r vector okay according to gauss theorem so yahan par agar hum gauss theorem lagate so hum is surface integral ko volume integral mein convert kar sakte hain to divergence hame nikalna hoga divergence hum jante hain kya hota hai divergence jo hota hai kisi bhi vector ka divergence hota hai nabla vector dot the vector which is the r vector so agar hum yahan par divergence nikale to iska divergence kitna aayega hum dekhenge डेल वेक्टर डॉट आर वेक्टर सो डेल वेक्टर इज व्हाट डेल बाय डेल एक्स आई प्लस डेल बाय डेल वाई जे प्लस डेल बाय डेल जे के ओके एंड व्हाट इज द आर वेक्टर एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड ओके सो अगर यहां पर हम ये डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो आई डॉट आई and j dot d, j and k dot k so del by del x of x would be 1 okay partial differentiation x ka x ke respect mein 1 hoga similarly for this del by del y of y would be 1 and it is del by del z of z would be 1 so it comes 3 okay 3 that's mean the divergence of r would be 3 so the integration becomes the volume integration of divergence of r is what 3 dv ओके नाउ 3 इज अ कांस्टेंट टर्म सो 3 को हम बाहर ले ले तो बचता है वॉल्यूम इंटीग्रेशन ऑफ डीवी नाउ दिस इज द वॉल्यूम इंटीग्रेशन ऑफ डीवी जहां पर डीवी क्या है स्मॉल एलिमेंट्री वॉल्यूम ओके सो द इंटीग्रेशन वॉल्यूम द ट्रिपल इंटीग्रेशन वुड बिकम्स 3 * v ओके ये स्मॉल एलिमेंट का वॉल्यूम है सो इसका जो वॉल्यूम इंटीग्रेशन होगा वो टोटल वॉल्यूम होगा ओके जो कि क्या दे रखा v सो यहां पर जो इसका आंसर आया 3v ओके दैट्स मीन द ऑप्शन सी इज द करेक्ट हियर 3b would be the answer for this question. So यहाँ पर हम देख सकते हैं काफी simple question है. Okay, मुझे आपको explain करने में इतना time लगा, but आपको solve करने में जब आप काफी practice कर चुके होंगे, तो काफी कम time लगेगा. आपको बस यहाँ पर एक Gauss divergence theorem लगानी थी. Okay, वो apply करके आपने बस कुछ ही seconds में ये question का answer निकाल लिया. Okay, so इस type के काफी simple questions आते हैं. जिनमें कुछ कंसेप्ट या कुछ थ्योरम लगती है कुछ लॉजिकल होते ओके जिससे आप काफी कम टाइम में इनको सॉल्व कर सकते हैं ओके अब एक और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो कुछ थोड़ा सा लॉजिकल एंड ट्रिकी है क्वेश्चन इज डेल यू बाय del y plus del u c del u by del x is equal to 0 where c is greater than 1 and the options given are here u x y is equal to f of x plus c y the option b is u xy f of x minus cy option c is u of xy f of cx plus y and the d is u of xy is equal to f of cx minus y okay so ye question jo hai gate 2017 mein pucha gaya tha okay it is from the calculus question
ओके द पार्शियल डिफरेंशियल. सो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हमको, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन डेल यू बाई डेल वाई प्लस सी डेल यू बाई डेल एक्स इज इक्वल टू जीरो, जहां पर सी जो है इज ग्रेटर देन वन. सो चार ऑप्शन सर दिए जो कि इस डिफरेंशियल इक्वेशन के सॉल्यूशन है. अब ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड डिफरेंशियल इक्वेशन लग रही है, हम इसे सॉल्व करें तो काफी कॉम्प्लिकेटेड होगा, बट अगर हम यहाँ पर थोड़ा लॉजिक लगाए तो हम इसे बिना सॉल्व करेंगे. ओके थोड़ा इन ऑप्शंस को देख कर ही हम इसे इसका जो करेक्ट आंसर है वो फाइंड आउट कर पाएंगे. तो अगर हम यहाँ पर देखें, इन ऑप्शंस में देखें, तो ये डेल यू बाई डेल वाई प्लस सी डेल यू बाई डेल एक्स इक्वल टू जीरो दे रखा है. दैट्स मीन इनमें से कोई एक डिफरेंशियल जो होगा वो नेगेटिव होगा, तभी इन दोनों का एडिशन जो है जीरो होगा. ओके सो यहाँ पर अगर हम देखें तो u जो है x और y का फंक्शन है, तो इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऐसे ऑप्शन है जिनमें नेगेटिव टर्म आ रही है, इन दो जो ऑप्शन है ऑप्शन a एंड ऑप्शन b सॉरी a एंड c इनमें पॉजिटिव है, तो इट कैन नॉट बी द आंसर. ओके बिकॉज अगर हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे x और y के रिस्पेक्ट में पार्शियली, सो हम पॉजिटिव टर्म मिलेगी हमें डिफरेंशिएट करने पे, और उसको ऐड करने पे जीरो नहीं बन पाएगा. सो ये दो ऑप्शन तो हो नहीं सकते. अगर बचे हुए दो ऑप्शन है बी और डी, अगर मैं इनको देखूं तो ऑप्शन बी में और ऑप्शन डी में ओके ये दोनों ही नेगेटिव है. अब यहाँ पर अब मैं इसको अगर डिफरेंशिएट करके देखूं, ऑप्शन बी को लेता हूं मैं और यू ऑप्शन बी के अकॉर्डिंग है एफ ऑफ एक्स माइनस सी वाई. अगर मैं इसे डिफरेंशिएट करता हूँ डेल यू बाई डेल वाई वाई के रिस्पेक्ट में, तो फर्स्ट जो फंक्शन का डिफरेंशिएशन होगा एफ का डिफरेंशिएशन होगा एफ डैश एक्स माइनस सी वाई, फिर जो फंक्शन के अंदर है एक्स माइनस सी वाई, तो एक्स माइनस सी वाई का डिफरेंशिएशन क्या होगा एक्स कॉन्स्टेंट है. ओके क्योंकि हम वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट कर रहे हैं, सो एक्स वुड बी जीरो एंड हियर ये हो जाएगा माइनस सी. ओके अगर मैं वाई के एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करता हूँ डेल यू बाई डेल एक्स, तो क्या आता है एफ डैश ऑफ एक्स माइनस सी वाई. ओके और यहाँ पर ये हो जाएगा वन. ओके सो डेल यू बाई डेल वाई की वैल्यू ये आई है माइनस सी एफ डैश एक्स माइनस सी वाई, और डेल यू बाई डेल एक्स की वैल्यू ये आएगी एफ डैश एक्स माइनस सी वाई. ओके सो यहाँ पर अगर हम देखें डेल यू ओके एफ डैश एक्स माइनस सी वाई की वैल्यू अगर हम यहाँ पर पुट करें, सो एफ डैश ओके हम इसे डिवाइड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा डेल यू बाई डेल वाई डिवाइडेड बाई डेल यू बाई डेल एक्स. ओके सो ये जो दो टर्म है कॉमन कैंसिल हो जाएगी, तो यहाँ पर बचा माइनस सी. सो डेल यू बाई डेल वाई इज इक्वल टू यहाँ पर ये टर्म इधर आएगी, तो माइनस सी डेल यू बाई डेल एक्स. ओके एंड दिस टर्म इफ वी टेक ऑन द लेफ्ट साइड सो इट वुड बी सी डेल यू बाई डेल एक्स इज इक्वल टू जीरो. ओके और ये डिफरेंशियल इक्वेशन हमें क्वेश्चन में दी थी डेल यू बाई डेल वाई प्लस सी डेल यू बाई डेल एक्स इक्वल टू जीरो. ओके इसका मतलब ये कि हमारा जो सॉल्यूशन है इस डिफरेंशियल इक्वेशन का वो है ऑप्शन बी. ओके सो इस तरह से हम कुछ लॉजिक लगा कर भी किसी मैथमेटिक्स से किसी क्वेश्चन का सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके वी डू नॉट हैव टू सॉल्व दिस डिफरेंशियल इक्वेशन. ओके हम लॉजिक के थ्रू भी इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके सो ये स्ट्रेटेजी है गेट मैथमेटिक्स के लिए. ओके फॉर 2019 आपको जो लिमिटेड टॉपिक्स मैंने बताया है वो ही कवर करना है. ओके अगर आप ये भी कवर कर लेते हो देन जो बचे हुए टॉपिक्स हैं आप उन पर फिर जाइए. ओके बट फर्स्ट आपको जो चार टॉपिक्स है डिफरेंशियल इक्वेशन कैलकुलस एंड लीनियर अलजेब्रा एंड द प्रोबेबिलिटी ये चार टॉपिक आप कवर कर लेते फॉर ऑल दी ब्रांचेस, सो आप गेट में 8 टू 10 मार्क्स एट मोस्ट एटलीस्ट कवर कर सकते हैं. ओके सो दिस इज दी स्ट्रेटेजी फॉर द गेट मैथमेटिक्स. ओके सो फॉर ऑल द बेस्ट ऑल ऑफ यू. ओके फॉर द गेट 2019 डू योर बेस्ट. थैंक यू.